स्वागत है आप सभी का मेरे एक नए ब्लॉग में। उम्मीद करता हूँ आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो ये आज का मेरा नया ब्लॉग रहा जिसमें मैं ट्रैक्टर को ले जा रहा हूँ। ये हमारे पावर ट्रैक यूरो नेक्स्ट है जो 50 HP में आता है। हम जा रहे हैं राइस मिल लेके धान कूटने के लिए। हमारे यहाँ पे धान कुटाई चल रही है। सो गाइस, आपको अगर ये ब्लॉग पसंद आया हो, मेरा छोटा सा ब्लॉग है अभी, तो मैंने फर्स्ट बोलने के लिए ट्राई किया है। अगर मेरा ये ब्लॉग पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद गाइस, आप सभी का सपोर्ट और प्यार दुलार से बनाए रहें ताकि हम भी आगे बढ़ सकें। धन्यवाद गाइस।